आर्या की तबीयत थोड़ी ख़राब है तो उसके लिए मैं कफ मेडिसिन लेने जा रहा हूँ। लेकिन मज़े की बात यह है कि ये आर्या मेरे साथ है। You are going to buy cough medicine? Yeah. Okay. तो अभी हम चिल्तन मार्केट की तरफ जा रहे हैं, लेकिन चिल्तन मार्केट का गेट जो है ना वो मुझे बंद नज़र आ रहा है। तो इस वक्त रात के तकरीबन 11 से ऊपर बज गए हैं। एक ट्राई मारते हैं, अगर चिल्तन मार्केट में मिलता है ठीक है, नहीं तो we'll go towards CMH. Few inches later. तो चिल्तन मार्केट से तो कुछ और नहीं मिला, शॉप सारी बंद थी। इसने अपने लिए चीज़ें उठा ली हैं। तो अभी हम जाएंगे CMH की तरफ और फिर CMH से आपको बताते हैं कि CMH में हमें वो कफ सी ये काफ़ी कफ कर रही है 3-4 रातों से। फार्मेसी तक जा रहा हूँ। थैंक यू वेरी मच। CMH की फार्मेसी है 24 आवर्स वाली। चलो अरे। My daddy must keep the candy here. Let me eat medicine and I can get in here. Arya, how you will jump from this? This is my con. I'm scared. I will help you, Arya. Baby, help me. Silly. Huggy buggy. Yeah. I will open the door for you. चल। जी बेटा। ये कफ सिरप ले लिया मैंने। Let's go. सिरप ले ली हमने गोरे फार्मेसी से, बस एक ही चीज़ लेनी थी। अब घर चलते हैं और Arya। Like this. Easy. Okay. This is my number. I can do it. चलो go inside. Baby trouble. Silly just trouble. गाड़ी का शीशा साफ नहीं है, उसके लिए माजरत। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि सर्दियों में आपको गाड़ी साफ करना कैसा लगता है। मुझे तो बड़ा मुश्किल लगता है और इम्पॉसिबल लगता है। Comment card do. एक्वा की LED लाइट्स बड़ी खूबसूरत है, आप देखें, फुल वाइट ब्राइट। मैंने सोचा आर्या की कफ सिरप जो है वो जो मैंने ली है इसको थोड़ा सा ट्राई करते हैं। बिस्मिल्लाह। What does it taste like? Tastes like a cough syrup, like a bubble gum. But it's very sweet. I want to taste it. ये बहुत मीठी है यार, बहुत ज़्यादा मीठी है। I want to taste it. Silly. One sip later. The medicine was so yummy, and it was yucky for Daddy, yummy for me, and that's possible. This is a experiment. What Daddy doing and me. Cough medicine is yummy for you? Yeah. यार यकीन करें बहुत मीठी थी और बहुत ही बकवास टेस्ट था, और ये आर्या कह रही है कि बहुत मजे की है। तो ये फन था फादर डॉटर। ये ईरानी स्वीट्स हैं। ये कितने की? 10 रुपए की एक है? 10 रुपए की। आर्या कम, which color do you want? इसमें ऐसे सारे कलर्स हैं और मुख्तलिफ फ्लेवर के। Just tell me from here. Orange? Yeah. Take 2 orange. आर्या दार तख्ते ना, please. And this is for Ali, and I will take the other one. 2 strawberries. Yeah. ठीक है ना? And what? I put them here. और ये कौन सा फ्लेवर है? ये मेरे ख्याल से मैंगो है। 2 मैंगोज और भी है इसमें। और कौन से फ्लेवर है? और ये ग्रीन वाला भी एक फ्लेवर है। ये वाला कौन सा? ये एप्पल फ्लेवर है। ये दिस इज एप्पल फ्लेवर। Let's get some apples. अरे put them back. No more. I'm getting tired. Let's get this much. Tomorrow we eat this. ये सारे फ्लेवर्स हैं इसके अंदर। चेरी फ्लेवर भी है। Few candies later. लो हम घर पहुंच गए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है
तो इस नालायक को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। खलास।